जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चित्रकला एजुकेशन में। आज स्टार्ट करते हैं सामान्य विज्ञान का प्रैक्टिस सेट नंबर 5। सूर्य के प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है यदि प्रकाश सूर्य के प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है यदि प्रकाश कांच से वायु में जाए। क्वेश्चन नंबर 2, निम्न में किसका अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है? निम्न में बैंगनी रंग का अपवर्तनांक जो है सर्वाधिक होता है। क्वेश्चन नंबर 3, निम्न में किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होती है? निम्न में दृश्य प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंगदैर्ध्य जो है अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर 5, प्रकाश की चाल सबसे पहले ज्ञात की। प्रकाश की चाल जो है सबसे पहले रोमर ने ज्ञात किया। क्वेश्चन नंबर 5, सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है। सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को लेंस और प्रकाश के बीच रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6, जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो क्या होता है? जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो तरंगदैर्ध्य घटती है। क्वेश्चन नंबर 7, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश हीरे से कांच में जाता है। क्वेश्चन नंबर 8, प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रकाश तंतु जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। दोस्तों, आपसे विनती है वीडियो को लाइक, शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से रोज बिहार एसएससी और सामान्य विज्ञान का प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में सौर सेल बदलता है। क्वेश्चन नंबर 10, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो बदलता है। क्वेश्चन नंबर 11, सूर्य के केंद्र का ताप कितना है? सूर्य के केंद्र का ताप जो है 1.5 × 10⁻⁷ केल्विन है। क्वेश्चन नंबर 12, सूर्य के केंद्र का दाब कितना होता है? सूर्य के केंद्र का दाब 2 × 10⁻18 न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है। क्वेश्चन नंबर 13, परमाणु रिएक्टर आधारित है। परमाणु रिएक्टर नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 14, परमाणु बम आधारित है। परमाणु बम अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 15, हाइड्रोजन बम आधारित है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 16, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अर्धचालक होते हैं। सिलिकॉन तथा जर्मेनियम जो है चतुर्थ संयोजी अर्धचालक होते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, पॉजिट्रॉन का खोज किसने किया? पॉजिट्रॉन का खोज जो है एंडरसन के द्वारा किया गया। क्वेश्चन नंबर 18, 1 कूलम आवेश बराबर है 1 कूलम आवेश बराबर 6.25 × 10⁻18 इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 19,
किसी तार की प्रतिरोधकता निर्भर करती है। किसी तार की प्रतिरोधकता जो है पदार्थ पर निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर 20, 1 वाट घंटा बराबर होता है। 1 वाट घंटा बराबर 3.6 × 10⁻³ जूल के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 21, मैक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण के लिए किया जाता है। मैक संख्या का उपयोग जो है विमान चाल के निर्धारण के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 22, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य सल्फ्यूरिक अम्ल के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर 23, स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी जो है 25 सेंटीमीटर होती है। क्वेश्चन नंबर 24, प्रकाश के तरंग सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था। प्रकाश के तरंग सिद्धांत को हाइगेंस ने प्रतिपादित किया था। क्वेश्चन नंबर 25, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है। इंद्रधनुष में लाल रंग का विक्षेपण जो है अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर 26, पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है। पानी के ऊपर तेल परत का चमकना जो है व्यक्तीकरण का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 27, धूप के चश्मे की पावर होती है। धूप के चश्मे की पावर जो है 0 डायोप्टर होती है। क्वेश्चन नंबर 28, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। वायुमंडल में प्रकाश का विसरण का कारण धूल कण है। क्वेश्चन नंबर 29, प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रकाश तंतु जो है पूर्ण परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर 30, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है। प्रकाश की गति कांच से जाते हुए न्यूनतम होती है। क्वेश्चन नंबर 31, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर विकिरण द्वारा पहुंचती है। क्वेश्चन नंबर 32, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य एक समान ताप को बनाए रखना है। क्वेश्चन नंबर 33, शुद्ध जल का क्वथनांक फ़ारेनहाइट स्केल पर क्या होगा। शुद्ध जल का क्वथनांक फ़ारेनहाइट स्केल पर 112 डिग्री होता है। क्वेश्चन नंबर 34, केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है। केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक 273 केल्विन होता है। क्वेश्चन नंबर 35, ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा होता है। ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा इस्पात में होता है। क्वेश्चन नंबर 36, ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है। ध्वनि का वेग सर्वाधिक जो है ठोस में होता है। 37, ध्वनि का प्रभाव कान में कितने समय तक रहता है। ध्वनि का प्रभाव कान में 1/10 सेकेंड तक रहता है। दोस्तों आपसे विनती है वीडियो को लाइक शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड किया जाए तो सबसे पहले आपको वीडियो प्राप्त हो। जय हिंद, जय भारत।